कि चांद रात को उड़ जाती है मेरी नींद, कि चांद रात को उड़ जाती है मेरी नींद। और ईदी के नाम पे फॉलो एंड सब्सक्राइब कर दो क्योंकि आ गई है ईद। कि लोगों को हंसने दे तू अपनी मेहनत जारी रख, कि लोगों को हंसने दे तू अपनी मेहनत जारी रख। और सबसे पहले मेरे जिगर यार को ईद मुबारक। कि कौन कहाँ छोड़ के गया मुझे पड़ता नहीं कोई फर्क, कि कौन कहाँ छोड़ के गया मुझे पड़ता नहीं कोई फर्क। और हमारी तरफ से आप सभी को ईद मुबारक।